हेलो गाइस। जिन लोगों ने भी दिल्ली पुलिस वाला एग्ज़ाम दिया है, हेड कांस्टेबल वाला, उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। आप बहुत टाइम से शायद रिजल्ट का वेट कर रहे होगे, तो उससे रिलेटेड एक नोटिफिकेशन आई है, तो उसके रिगार्डिंग अपन बात करेंगे। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इसका जो नोटिफिकेशन है वो 17 मई को रिलीज़ हुआ था। उसके बाद इसकी लास्ट डेट 16 जून थी और 10 से 20 अक्टूबर के बीच में इसका एग्ज़ाम चला था। तो टोटल 10 दिन इसका एग्ज़ाम हुआ था। उसके बाद 10 से 12 दिन बाद ही इसकी आंसर की रिलीज़ कर दी गई थी 2 नवंबर को। अभी इसका रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं लोग काफ़ी टाइम से। तो आपके लिए एक थोड़ी खुशखबरी है, ये कह लो कि ऑलमोस्ट जितना भी आपने एसएससी के एग्ज़ाम्स में देखा होगा, 2 महीने के अंदर उनका रिज़ल्ट जारी कर दिया जाता है। और आपने देखा है कि जैसा कि 20 अक्टूबर के हिसाब से अभी दिसंबर हो चुकी है और दिसंबर में भी 20 तारीख ऊपर हो चुकी है। अभी 2 महीने कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब इसी महीने के लास्ट तक किसी भी समय आपका रिजल्ट आ सकता है। और जैसा कि आप देख रहे होगे एसएससी की वेबसाइट पे अभी लगातार खूब सारे रिजल्ट डिक्लेयर करे जा रहे हैं। तो भले आज आ जाए, कल आ जाए, परसों आ जाए, अभी इसी इसी मंथ में आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो जो लोग भी अभी फिजिकल की प्रिपरेशन करना स्टार्ट नहीं किए हैं या फिर टाइपिंग की भी प्रैक्टिस जो लोग नहीं कर रहे हैं, उनको थोड़ा ये स्टार्ट कर देना चाहिए। क्योंकि टाइपिंग की प्रैक्टिस के लिए अच्छा स्कोर करना है तो आपको अच्छी स्पीड चाहिए होगी। 30 केवल क्वालिफाइंग स्पीड है। आपको अगर पूरे में से पूरे मार्क्स लेने हैं टाइपिंग में, तो आपको 50 की स्पीड चाहिए होगी, जो कि इजी टास्क नहीं है, बहुत ही हार्ड पड़ेगी। तो अगर आप अभी तक तैयारी करना नहीं स्टार्ट किए हैं तो आपको शायद कर देनी चाहिए। और आप फिज़िकल की तैयारी भी कर दो अभी से स्टार्ट, क्योंकि ज़्यादा टाइम मिलेगा नहीं एग्ज़ाम रिजल्ट आने के बाद। 1 मंथ के बाद ही जस्ट आपका फिज़िकल ले लिया जाएगा, तो आपको इतना टाइम मिलेगा नहीं। तो अभी से तैयारी कर दो स्टार्ट, जिनके भी 55 से ऊपर मार्क्स बन रहे हैं। जो भी 55 से ऊपर हैं जनरल में, उनका मतलब ये है कि नॉर्मलाइज स्कोर इजीली 60 से ऊपर हो सकता है अगर किस्मत अच्छी रही तो 60 से ऊपर चांसेस हैं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, क्वालिफाई कर जाओगे आप जनरल वाले। तो इसलिए आप अभी से अपनी स्टार्ट कर दीजिए तैयारी। बाकी आपको कोई भी हेल्प चाहिए हो, कुछ भी पूछना हो, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। कमेंट में आप अपना लिख दीजिएगा जो भी पूछना हो आपको। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू गाइस।